दूसरी बॉडी दम लूज या दूसरी बॉडी ठीक है। ओहो आज सीधा हुआ, नहीं तो ये ऐसा मोड़ रहा था। आप उठाओ कितना है काफी है। नहीं ये ऐसे नहीं करवा देते ना नहीं अब हो गया। अब ये लेवल देखो बिल्कुल माइनर सा बचा है। हाँ। पहले से काफी हो गया ऑलमोस्ट हो गया हल्का सा। अब आ जाएगी एक बार। नमस्कार दोस्तों, बीफ विनोद कपूर से मैं आपका स्वागत है। आज मैं पवारखेड़ा में दीदी को देखने आया हूँ। ये आज तीसरा दिन इनके कायरों का, और जानते हैं इनको क्या प्रॉब्लम थी, ये अपने बारे में कुछ बताएंगी। आइए इनसे पूछते हैं इनको क्या प्रॉब्लम। सर मैं माधुरी शर्मा, मैं टीचर हूँ नवोदय विद्यालय में, और मुझे लास्ट ईयर ब्रेन हेमरेज और पैरालिटिक अटैक आया, और उसके बाद जो मेडिकल ट्रीटमेंट हुआ उसमें मुझे जितना होना था सुधार हुआ, परंतु सिर की ये नस ये इतना दर्द होती है, पेनफुल इतना होता है कि मुझे कुछ भी उसके बाद करना मुश्किल है। क्योंकि मैं टीचर हूँ तो जितने वर्क है मेरा टीचिंग करना या कॉपी करेक्शन, उसमें सर झुका के करना मुझे बहुत मुश्किल हो रहा था। इवन गर्दन का मूवमेंट नहीं हो पा रहा था। फिर हम लोगों को मालूम चला आपके बारे में और हम यहाँ पर आए। पहले ही दिन जो आपने पहले दिन जितना किया उसमें मुझे लगभग 50% फ़ायदा हुआ, और मेरा गर्दन का मूवमेंट बहुत इजी हो गया, स्मूथ हो गया। आज मुझे ये करवाते हुए तीसरा दिन है, और बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो रहा है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे अफ़सोस है कि मुझे पहले मालूम चला होता तो शायद आज मैं पूरी तरह ठीक होती, और बाकी लोगों को भी बताती कि नहीं इधर ज़रूर आएँ। और बिल्कुल पास में होने के बावजूद हम लोग कहाँ-कहाँ घूम कर आ गए, और बिल्कुल भी मुझे आराम नहीं हो रहा था, और मुझे सिर्फ़ 3 दिन में इतना फ़ायदा है। और सर को बहुत-बहुत थैंक यू बोलना है मुझे। इनको सर्वाइकल की प्रॉब्लम थी और बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी, उसके कारण इनके वेन ब्लॉकेज हो रहे थे, जिसके कारण इनको काफी दर्द बना हुआ था। हमने इनको 3 दिन कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट किया है और आज आपके सामने रिजल्ट है। थैंक यू।